एक हरा तोता और उसकी नन्ही बच्ची सूखी जमीन पर रहते थे। दोनों ने मिलकर एक पुरानी गाड़ी से पहाड़ों से पत्थर और लकड़ियां लाईं। दिन भर मेहनत करके उन्होंने एक छोटा सा सुंदर घर बनाया और खुश होकर उसमें आराम करने लगे। तभी एक शरारती काला कौआ आया और गुस्से में घर तोड़ दिया। घर टूटते ही दोनों तोते रोने लगे। उनकी आवाज सुनकर जंगल के पक्षी आए और सबने मिलकर फिर से एक मजबूत घर बनाया। अब दोनों तोते खुशी खुशी रहने लगे। तोते के लिए लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।